ओम। मैं आप लोगों को अभी एक रामबाण चमत्कारी अद्भुत परीक्षित मुद्रा बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। ये है अपान वायु मुद्रा। इसे मृत संजीवनी मुद्रा भी कहा जाता है। दो मुद्रा इसमें है, एक तो वायु मुद्रा और अपान मुद्रा, दोनों जब मिला के रखते हैं इसे हो जाता है अपान वायु मुद्रा। तर्जनी को अंगुष्ठा का मूल में रखना है और मध्यमा अनामिका अंगुष्ठा के अग्रभाग को हल्का से दबा के रखना है, कनिष्ठा सीधा रखना है, दोनों हाथ में रखना है। ये मुद्रा से दमा, अस्थमा, सांस का रोग, हृदय रोग पहला दिन से लाभ मिलना शुरू होता है। इससे फेल होने का क्वेश्चन नहीं उठता है। 100% लाभ देने वाला मुद्रा है। जहाँ शुद्ध हवा कम मिलता है, प्योर ऑक्सीजन कम मिलता है, दिल्ली जैसे सिटी एरिया में रहते हैं, घर का पास फैक्ट्री इत्यादि है, दुर्गंध कचरा इत्यादि रहता है और प्योर ऑक्सीजन नहीं मिलता है, वहाँ देसी गाय का दीपक लगा दें और उसमें थोड़ा कपूर व काफूर भी बोलते हैं, इसे डाल दें तो इसे प्योर ऑक्सीजन मिल जाएगा। उसमें लंबा सांस लेना छोड़ना अभ्यास करें। तो इसी प्रकार जिनको सांस का रोग है, दमा, अस्थमा है, जो कुछ समय चलने के बाद वो लेट जाता है, चलने के लिए ताकत नहीं रहता है, थक जाते हैं और खड़े होने के लिए भी ज़्यादा समय ताकत नहीं रहता है, लगभग 1 घंटा में 5-7 बार लेट जाता है, बिस्तर में लेट जाता है, अत्यंत दयनीय अवस्था है, मेडिसिन खा के थक चुका है, उनके लिए ये रामबाण अपान वायु मुद्रा है। इसे मृत संजीवनी मुद्रा भी बोला जाता है। तो इस मुद्रा में रख दें, 2 हाथ में, खाते पीते चलते बैठते बात करते रख सकते हैं। 1 हाथ में खाते हैं तो और 1 हाथ में रखें, आधा लाभ मिलेगा। लगातार यदि 45 मिनट से 1 घंटा करके दिन में 24 घंटे में सोते बैठते कभी भी रख देंगे 3 घंटा, पहला दिन से 40-50% जरूर ठीक हो जाएगा। और मैं 2 साल का पहले एक इंजीनियर जामशेदपुर का वो आए थे दिखाने के लिए डॉक्टर को, तो मैं उनसे योग क्लास में मिला था और उनका नाम शंकर दत्त है, उनका बीवी डॉक्टर है और रिटायर्ड इंजीनियर है। मैं उनको ये मुद्रा पहले उनको प्रयोग किया था पहला दिन में, और वो जो किया, चलते बैठते बात करते स्वतः में भी रखा। दूसरा दिन जो पूछा तो उनको लगभग 50% ठीक हो जाता। 50 साल का लगभग उनका बीमारियां थी, 50% एक दिन में ठीक हो जाता, बिना गोली खाए, बिना दवा खाए। परंतु जो परहेज करना है, जो नहीं खाएंगे वो आइटम नहीं खाना है। ठंडा आइटम मैंने डाउनलोड कर चुका हूँ, दमा अस्थमा में क्या क्या नहीं खाना है, और मुंह को बंद रखना है, सांस लेना छोड़ना नाक से लंबा लेंगे लंबा छोड़ेंगे, और जहाँ शुद्ध हवा मिलेगा लंबा लेंगे लंबा छोड़ेंगे, जहाँ कचड़ा है, धुआं है, बालू हो, दुर्गंध है, ठंड गर्मी हवा है, और वहाँ छोटा छोटा सांस लेंगे, नाक से लेंगे नाक से छोड़ेंगे, और पानी ज़्यादा पिएंगे। बॉडी के लिए जितना वजन है वजन से 10 भाग करेंगे, जितना हो 2 घटा के पिएंगे। यदि 50 किलो वजन है 50 से 10 भाग करेंगे 5, तो माइनस करेंगे 3 लीटर। 60 किलो वजन है तो 4 लीटर, 70 है तो 5 पिएंगे। यदि 80-90 क्विंटल भी 5 पी चलेगा, आधा लीटर कम बेसी चलेगा। छोटे बच्चे के लिए उम्र का अनुसार, मोटापा अनुसार उनको पानी पिलाइए, और नाक से लंबा सांस ले छोड़े, शुद्ध हवा में लंबा ले लंबा छोड़े। तो पहला दिन से और बीमारियाँ ठीक हो जाती है। नया बीमारियाँ 1 घंटा रखे चलेगा, और लेकिन पुराना बीमारियाँ 2-3 घंटा रखेंगे तो पहला दिन से 40-50% जरूर ठीक हो जाएगा। चमत्कारी रामबाण अद्भुत मुद्रा चिकित्सा पद्धति ऋषि मुनि का खोज है। आप प्रयोग कीजिए, लाभ लीजिए, बिना गोली खाए, बिना दवा खाए ठीक हो जाएगा। परंतु जब ठीक हो जाएगा बीमारी, दमा, अस्थमा, तो ये मुद्रा में आप नहीं रखोगे, ज्ञान मुद्रा या वायु मुद्रा रखोगे, परंतु ये मुद्रा नहीं रखोगे। और इसका लाभ लें, अपने सभी ग्रुपों को, मित्रों को जरूर फॉरवर्ड करें। मेरा यूट्यूब जो चैनल है जयशंकर पतंजलि, इसको सब्सक्राइब करें, और जिससे भविष्य में इसी प्रकार अलग अलग लाभ बारे में जो जानकारी दूंगा आपसे मेरा संपर्क बना रहेगा। सभी को ओम प्रणाम, नमस्कार। सभी दर्शकों को ओम प्रणाम। मैं दर्शकों को मुद्रा का लाभ बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। परम पूज्य योग ऋषि स्वामी जी महाराज, परम आयुर्वेद श्रीमणि आचार्य जी
श्री गुरु जी की कृपा से, ऋषि मुनि जो खोज है ईश्वर का कृपा से जो हम अलग अलग रास्ते से बीमारियाँ ठीक करते हैं। अभी मैं दमास्थमा बारे में सिर्फ मुद्रा से करने से जो हमारे लाभ मिला पहला दिन से शुरुआत होता है, मैं अभी बोलना चाहता हूँ। जिनको सांस का रोग है, अस्थमा है, सीढ़ी चढ़ने से हंसी हो जाता है, हम कैसे ठीक कर सकते हैं। ये होता है ओपन बाई मुद्रा। ये तीनों उंगली को लगाना है और मध्यमा, अनामिका और अंगूठा लगाना है। तर्जनी को अंगूठा का नीचे रखना है, तीनों को हल्का से दबा कर रखना है, कनिष्ठा सीधा रखना है। इसको बोलते हैं ओपन बाई मुद्रा। ये मुद्रा जो लगातार 1 घंटा करके दिन में 3 घंटा रखते हैं या 4 घंटा चलते बैठते बात करते रखते हैं, लेकिन 1 घंटा लगातार रखना है, 45 मिनट से 1 घंटा, तो लाभ मिलना पहला दिन से शुरुआत होता है। आज आया था तो निगम पार्क में आया था और मैं माता जी को, इनको ये बीमारियाँ थी, मैंने रखने के लिए बोला था, पूछ लेता हूँ उनको जो थोड़ा समय क्या कितना लाभ मिला, क्या हुआ। माता जी आपका नाम क्या है? पूनम देवी। कहाँ से हो? किशोरगंज। किशोरगंज कहाँ है? हरमू रोड, रांची। किशोरगंज, हरमू रांची है, झारखंड में है। हाँ। आपको क्या समस्या थी? सांस का? अभी ये सांस का प्रॉब्लम, सांस का लेने छोड़ने में प्रॉब्लम होता था। प्रॉब्लम होता है। तो इन्होंने मुंह खुला रखती है। पानी कितना पीती है माता जी 24 घंटे में? 4 लीटर पी लेती है, लेकिन मुंह खुला रहती है। सांस का रोग है तो मुंह खुला रखने से या पानी कंपनी से होता है, कोई की 2 भी रहता है। इन्होंने ये मुद्रा मैंने बोला था रखे हैं, लगभग 1 घंटा रखे हैं। आप ये जो मुद्रा रखी हो कैसे लग रहा है आपको? थोड़ा आराम लग रहा है। हाँ, कितना लगभग आराम मिल रहा है? 10-15%। 10-15 मिलता है। तो ये मुद्रा को यदि हम रखते हैं, दिन में 3-4 घंटा रखते हैं, किसी को 20-25, किसी को 40, किसी को 50, किसी को 70% पहला दिन से लाभ मिलता है। लेकिन नहीं खाएंगे, परहेज करना है। जो ठंड आइटम है। क्या जी आपका नाम क्या है? सरोज देवी। कहाँ से हो? रांची किशोरगंज से। किशोरगंज से। हाँ। ये जो आपने हाथ कितना समय लगभग रखे थे? हम 1 घंटा नहीं रखे भैया, मैं और छोड़ दिए थे? हाँ, छोड़ दिए थे। तो आपका लाभ कितना मिला, कितना % लगभग होगा? 5% तो मिल ही गया है। मिल गया है। तो इसी प्रकार जो रखेंगे, ये थोड़ा समय 20-25 मिनट रख के छोड़ दिए थे, फिर बीच बीच में अलग मुद्रा में रखे थे, भूल गए थे। यदि इसी प्रकार हम रखते हैं तो इससे भी लाभ मिलता है। पहला दिन से लाभ मिलना शुरुआत होता है जो परहेज करते हैं और ये रखते हैं। पानी ज़्यादा पिएंगे, नाक से लंबा सांस लेना छोड़ना है। कोई जो नाक से नहीं लेके मुंह से जो लेते हैं, जैसे माता जी का मुंह खुला रहता है, ऐसे दांत भी गिर जाता है जल्दी, और फेफड़े का बीमारी भी होता है, सर्दी का भी होता है। तो सांस लेना है, धीरे धीरे लेना है। ऐसे 24 घंटा में इसी प्रकार कहीं भी हवा होगा। जितना लंबा उतना लंबा छोड़ेंगे, फिर धीरे धीरे छोड़ेंगे। तो इसी तरह जो 20-30 सेकंड में लेंगे, छोड़ेंगे। खाली पेट या खाने का समय में या खाने के बाद भी लंबा सांस ले छोड़ते हैं। इसी प्रकार करते हैं, इससे भी दमा, अस्थमा, सांस का रोग ठीक होता है। मैं सब दर्शकों को अनुरोध करूँगा, इसी प्रकार मुद्रा चिकित्सा से भी, प्राणायाम के माध्यम से या एक्यूप्रेशर माध्यम से, एक्यूप्रेशर पॉइंट में यहाँ दर्द करेगा, यहाँ दबा सकते हैं, यहाँ दबाएंगे, यहाँ दर्द करेगा। कोई पेंसिल पेन लकड़ी से भी दबाते हैं, इससे दर्द करेगा, इससे भी बीमारियाँ ठीक होती है। सभी दर्शकों को रंजना जी का क्लास था। ये रंजना दीदी का क्लास से मैंने आया था और यहाँ बहन जी क्लास लेती है। बहन जी क्लास लेती है। ये हमारा यहाँ का मुख्य एक शिक्षिका है और ये क्लास पुराना क्लास है, बहुत दिन से 2009 से क्लास चलती है। तो पार्क में मैं लेट में आया तो कुछ निकल गए हैं, तो इस बार करने से ठीक हो जाता है। सभी को ओम प्रणाम।